ये देखो ये हमारा ट्रक जा रहा है। ये देखो ये स्टार्ट हो गया है, धीरे धीरे चल रहा है। ये देखो ये हमारा ट्रक जा रहा है, जा रहा है। ओ माय गॉड, निकल गया ट्रक। ये हमारा जेसीबी है। ये हमारा ट्रक जा रहा है। ये देखो ये फ्लाईओवर पे चढ़ेगा। ये देखो, ओ क्या हुआ, ये तो हमारा ड्राइवर रास्ता भूल गया। ये अब घूम के आना पड़ेगा रोड। ये देखो इसी बहाने हमें छोटी छोटी जेसीबी मिल गई है। ये हमारा गमले है, गार्डन छोटा सा। ये हमारा जेसीबी निकल रहा है, ट्रक निकल रहा है। ये देखो सामान लेके। ये देखो, ये देखो, देखो ये हमारा ट्रक जा रहा है। ये देखो ये आ गया, आ गया। ओह ये हमारा बड़ा बम्पर ट्रक बड़ा। ये हमारा ट्रक जा रहा है, जा रहा है। ये देखो, ये देखो, देखो, ये देखो। ओ ये हमारी ट्रेन है, एक जगह खड़ी हुई है। ओ चल गई ट्रेन, वाओ। ये हमारा हेलीकॉप्टर है। ये हमारी छोटी जेसीबी है। वाओ ये हमारा पुल है। ये हमारी ट्रेन है। ये देखो ये हमारा ट्रक, वाओ। ट्रक अभी रुका है तब चलने लगा है ट्रक। ये देखो ये हमारा ट्रक जा रहा है, जा रहा है। ये देखो ये हमारा ट्रक जा रहा है, जा रहा है। देखो ये हमारी ट्रेन है, ये एरोप्लेन है। ओ हमारा ट्रक बच गया, अभी टक्कर हो जाती। ये लो, ओ जेसीबी से बच गया टक्कर होने से। ये लो ये हमारा ट्रक अब वापसी आएगा, फ्लाईओवर पे चढ़ेगा। ये देखो ये हमारा ट्रक फ्लाईओवर पे चढ़ रहा है। ये देखो चढ़ चुका है। ये देखो, वाओ हमारे फ्लाईओवर के नीचे ट्रेन जा रही है छुप छुप करके। ये देखो ये हमारा ट्रक आ गया है। ये देखो ये चल रहा है, बहुत ओवरलोड हो चुका है। ओ वापसी जा रहा है। ये देखो, ये देखो आ रहा है, ये ट्रक आ रहा है। ये देखो ये हमारे नीचे ट्रेन चल रही है, ये ट्रक जा रहा है। ये देखो ये हमारा फ्लाईओवर पार हो चुका है। ये हमारा ट्रक नीचे गिरने वाला है। ये देखो टूटा हुआ था ट्रक, ये हमारा ट्रक कर चुका है। ये बच गया, पलटा नहीं है। ये देखो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो।